हूं सुरेश कुमार शर्मा और एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका अपने चैनल पर। फ्रेंड, अगर आपका यूट्यूब पर कोई चैनल है और आप यूट्यूब के लिए वीडियो अपलोड करते हैं तो आज हम आपके लिए लेकर आए एक बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट जिसकी कीमत है मात्र 250 से 300 रुपये तक की, और ये आसानी से आपको अमेजोन पर मिल जाएगा। इस प्रोडक्ट का नाम है मिनी ट्राइपॉड, यानी एक स्मार्टफोन का स्टैंड। इस स्टैंड की मदद से आप एक बेहतर से बेहतरीन वीडियो बना सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, अनबॉक्सिंग करते हैं मिनी ट्राइपॉड की और देखते हैं कि किस टाइप का होता है और कैसे इसे यूज करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। सब्सक्राइब कीजिए सुरेश कुमार शर्मा चैनल को और नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए दबाइए इस घंटी को, ये बिल्कुल फ्री है। तो चलिए फ्रेंड, इसे ओपन करके देखते हैं कि इस बॉक्स में क्या है। इसे मैंने अमेजोन से परचेज़ किया है और ये है अमेजोन की तरफ से मिनी ट्राइपॉड का बिल, जो कि मुझे 250 रुपये का मिला है। आप भी इस मिनी ट्राइपॉड को परचेज कर सकते हैं अमेजोन से। इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है। आप 250 रुपये की रेंज तक का मिनी ट्राइपॉड एक स्मार्टफोन के लिए परचेज कर सकते हैं। उसके लिए आप इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ पर क्लिक कर कर आप चेक कर सकते हैं। तो चलिए इसे ओपन करके देखते हैं किस तरीके का ये होता है और कैसे इसे यूज करते हैं। ये किसी भी एंड्रॉयड डिवाइस के लिए कंफर्टेबल है और इसे आप किसी भी iOS मोबाइल फ़ोन में भी यूज कर सकते हैं। यानी कि आप इसको इसमें कोई भी iOS मोबाइल स्मार्टफोन लगा सकते हैं और कोई भी आप एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन इसमें लगा सकते हैं। और फ्रेंड, ये है इसकी स्टिक। इसे ओपन करके देख लेते हैं। फ्रेंड, आप किसी भी तरीके का इसमें कैमरा भी लगा सकते हैं, जो कि वीडियो रिकॉर्डर होते हैं, कैमरा रिकॉर्डर होते हैं, उनको आप इस पर लगा सकते हैं। और ये इसका बटन है। इसको यदि आप टाइट कर देंगे तो ये हिलेगा नहीं बिल्कुल भी, और आप अगर फ्री करके इसको नीचे डाउन करना चाहते हैं तो आप डाउन करके इसे यूज कर सकते हैं। और इसे आप केवल एक बार ही ओपन कर सकते हैं क्योंकि ये मिनी है, छोटा ट्राइपॉड है। जो बड़े ट्राइपॉड आते हैं 1000 से 1200 रुपये की रेंज में, उनकी स्टिक ज़्यादा खुल जाती हैं, यानी कम से कम 3 बार 4 बार उनकी स्टिक खुल जाती हैं, लेकिन इसकी एक ही बार स्टिक ओपन होती है। मैं भी आपको दिखाने वाला हूँ आगे। इसमें इसको कस दिया जाता है, आप देख सकते हैं। इसको इसमें ऐसे कस देंगे तो ये टाइट हो जाता है और नीचे से इसकी की टाइट कर देंगे। तो इस तरीके से अगर आप की को फ्री करते हैं तो इसको आप नीचे डाउन कर सकते हैं मोबाइल फ़ोन को, और इसे डाउन करके आप टाइट कर दीजिए ताकि आपका स्मार्टफोन हिले ना। तो आप इसमें कैमरा भी लगा सकते हैं और स्मार्टफोन भी कोई भी लगा सकते हैं। और ऐसे ऊपर करके आप टाइट कर देंगे तो आप मोबाइल को सीधा स्टैंड पर रख सकते हैं। तो इस तरीके से फ्रेंड, इसमें आप कोई भी एक स्मार्टफोन लगा सकते हैं, चाहे वो एंड्रॉयड स्मार्टफोन हो या फिर iOS हो, या फिर आप कैमरा लगाना चाहते हैं तो आप इस तरीके से इसमें कैमरा भी लगा सकते हैं। तो हमने इसमें एक स्मार्टफोन लगा दिया है, आप देख सकते हैं। अब अगर आप इसे बड़ा करना चाहते हैं तो आप नीचे से इसकी स्टिक को खोल सकते हैं। अब ये खुल गया है और ऐसे आप इसे कहीं पर भी रखकर अपना वीडियो या पिक्चर शूट कर सकते हैं। तो फ्रेंड, ये है मिनी ट्राइपॉड जो कि अभी हमने आपको दिखाया। इसको आप 360 डिग्री तक घुमा सकते हैं। तो अगर आप ये ट्राइपॉड परचेज करना चाहते हैं तो इसकी कीमत 250 से 300 रुपये तक का ये ट्राइपॉड आपको मिल जाता है। इसे खरीदने के लिए आप इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ से इसे खरीद भी सकते हैं। तो आशा करते हैं फ्रेंड आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, अपने फैमिली मेम्बर के साथ। और हमारे चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, और सब्सक्राइब किया हुआ है तो फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, खुश रहिए, जय हिंद।